उम्मीद करता सब ठीक ठाक है। तो फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ डॉक्टर ट्रस्ट की जो ब्लड प्रेशर चेकिंग करने के लिए जो मशीन होता है, तो उसको हम आज देखेंगे क्या कुछ है। तो चलिए इसको मैं खोलता हूँ। इसको हम खोलते हैं यहाँ पर। तो ये तो खोल लिया ऑलरेडी। इसके अंदर और एक पैकेट है, इसके अंदर इसको निकालता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हो, ये ऑलरेडी इसको मैं कवर से निकल लिया और यहाँ पर देख सकते हो ये इसका, और यहाँ पर कुछ दिया गया है कैसे इसको यूज़ नहीं करना है। यहाँ पर पूरा यहाँ पर लिखा है और यहाँ पर इसका कुछ डिटेल्स वगैरह है इसमें। इसकी देख सकते हो यहाँ पर इसका कितना वेट वगैरह है, क्या कुछ है, सब यहाँ पर डिटेल्स लिखा है। और इसका जो प्राइस है यहाँ पर देख सकते हो 1500 इसका ओरिजिनल प्राइस, लेकिन ये मैं फ्लिपकार्ट से लिया हूँ और मुझे 1000 रुपीज़ इसका पड़ा है, तो डिस्काउंट के साथ मिला है। तो चलिए इसको मैं खोलता हूँ और देखता हूँ क्या कुछ है इसके अंदर। यहाँ पर इसका जो पैकेट है थोड़ा डैमेज लग रहा है मेरे ख्याल से, क्या कुछ पता नहीं है। तो इसको मैं खोलता हूँ, देखता हूँ। तो इसके अंदर और एक पैकेट शायद है इसके अंदर। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये इसका कवर है और एक इसके अंदर बैग है इसके अंदर। तो चलिए इसको मैं इसको खोलता हूँ और देखता हूँ क्या कुछ है इसके अंदर। तो ये और इसके अंदर कुछ नहीं है, बस खाली है। और ये एक इसका कुछ मैनुअल वगैरह यहाँ पर दिया गया है। तो इसको चलिए इसको साइड में रखता हूँ और इसको मैं दिखाता हूँ। बस इसको निकालना पड़ेगा। तो चलिए इसको खोल लिया मैंने और तो यहाँ पर देख सकते हो, और ये जो पंप है इसको थोड़ा टाइट करके देखता हूँ। तो मतलब ये ठीक ठाक है, तो इसको लगा के चेक करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर हवा ऑलरेडी जा रहा है। चलिए इसको साइड में रखता हूँ और इसके अंदर जो है ये
तो इसे एक है, ये सब खुला है, इसको सेट करना पड़ेगा तभी सब काम करेगा। तो यहाँ पर ये देख सकते हो, ये इसका पाइप है, तो इसको ऐसे इसको लगाना पड़ेगा। और इस साइड में इसको लगाना पड़ेगा। तो ये हो गया, ये पर देख सकते हो। ये और ये है यहाँ पर सब कुछ से निकल गया, तो लगभग यहाँ पर ठीक ठाक लग रहा है। ये जो पूरा एक सेट मिला ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए, और एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो, ये